आज का स्पेशल वीडियो है, एकदम तड़कता। ठीक है, आई डोंट नो कि E85 का एक्सेस मुंबई में कितने लोगों के पास है, बट मैं रोज़ मतलब मेरी गाड़ी रोज़ बाहर जाती है। SP 125 भाई ऑफिस के लिए यूज़ करता है। ठीक है, वो कोई से भी पंप से पेट्रोल भरा लेता है, उसका कोई ऐसा ये नहीं है। जैसे अभी अगर मुझे पूछा जाएगा तो मैं अपना शेल का पेट्रोल पंप है उसमें डालता हूँ। भाई का ऐसा कोई नहीं है, भाई का है कि सब पेट्रोल सेम ही रहता है। अभी डिफरेंस बताता हूँ। मेरा बुलेट कभी कभी निकलता है, वो भी 2008 का मॉडल है। ठीक है, जो तो E20 है भी नहीं, बट उसमें मेरे को आज तक प्रॉब्लम नहीं है जब से ये इशू चालू है, या कोई कुछ भी बोल दो। ठीक है, मेरा भाई का जो बाइक है वो 2023 का है। 23 का नहीं बोलूँगा, 24-25 के आसपास का है। 24 का है, 2 साल होने हैं। E20 कैपेबल है, E20 चलता है। ठीक है, बट इट wasn't ready for this thing. I got special access in Mumbai for E85. सॉरी, ये E85 में कंसिडर नहीं हो सकता क्योंकि इसमें वाटर भी है। इट इज़ मिक्स हाइब्रिड एथनॉल। ये तो मैक्स हाइब्रिड है, एथनॉल है, वाटर है और 60 का पेट्रोल है। वो अपना होता है ना इमिटेशन वाले ज्वेलरी, इमिटेशन नहीं बोलते हैं ना, यदि अरे सोना चढ़ा, सोने का पानी चढ़ा, वैसे ये पेट्रोल चढ़ा पानी है। उई, ये ऐसा है कि इससे गाड़ी चलेगी, ये तुम्हें प्यास, ये तुम्हारी प्यास बुझाएगा।